नाइट गार्ड है ना, तो ये रात को जो भी आपके दांतों को पकड़ाते हो उसमें काफ़ी ज़्यादा आपको राहत मिलेगी। रोज आपको रात को पहन के सो जाना है, दिन में आप निकाल सकते हैं। और इसको इसके लिए आप एक वो बना लीजिए, उसमें डाल दीजिए, है ना। इसको आप लगा के कुछ खा नहीं सकते। हाँ जी, ये खाने के लिए नहीं, आप इसको लगा के नहीं, बिल्कुल भी नहीं। आप इसको लगा के कुछ खा पी नहीं सकते। ये नाइट गार्ड इसीलिए है, आप रात को भी जैसे सारा जैसे आप खा बैठे सब कुछ कर बैठे, आपको सिर्फ सोना है, तब आप इसको पहन के सो जाए। हाँ जी।